हेलो नमस्कार दोस्तों। मैं बबलू आज आपके सामने बीएनसी डीसी कनेक्टर किस तरीके से बनाए जाते हैं उसकी वीडियो लेके आया हूँ। नमस्कार। देखिए अब आप मुझे देख सकते हैं। आज मैं आपके सामने बीएनसी डीसी की वीडियो ला रहा हूँ। ये देखिए सबसे पहले हमें चाहिए होता है इसका कटर, तार काट टेप चाहिए होती है। ये डीसी और बीएनसी चाहिए होते हैं और तार चाहिए होती है जिसमें हमने वो बीएनसी डीसी बनाने हैं। सबसे पहले हम तार को खोलते हैं और अब कटर से जो है उस तार को छिलते हैं। कम से कम 2-1.5 इंच की दूरी होनी चाहिए जहाँ से हमें तार को छिलना है। ठीक है। अब इसमें ये देखो तारें हैं। एक तार ये है, दूसरी तार ये है, तीसरी ये है और हाँ, एक तार ये है। इस तार को हम काटेंगे इधर से। ये तार जो बेसिकली ये है वीडियो की तार है। ठीक है। इसमें एक जाली लगी होती है, वीडियो की तार होती है। ये भी हमने अलग कर दी है। सबसे पहले हम आपको डीसी कनेक्टर लगाना सिखा रहे हैं, इसलिए अभी तार काट के हमने अलग कर दी है। ये हमने ग्रीन तार काट दी, अब हमने ब्लैक काट दी, अब हमने रेड तार काट दी। ठीक है। उसी तरीके से अब हम इसको भी उतनी दूरी से काट देंगे। ये बीएनसी काटा है, बीएनसी में दो तारें निकलती हैं, वो दोनों तारें हमने काट दी, किसी भी कलर की हो सकती है। ये डीसी है, डीसी को बीच में से काटा और उसकी भी दो तारें अलग करके अलग हमने काट दी। तरीके से देखिए, आप मेरे देखो कटर को देख रहे होंगे किस एंगल में रखना पड़ता है। 70 डिग्री के एंगल में रखना पड़ता है। अब देखिए, अब तारे हैं चार। अब हमने जो पहली तार है एक तार से जोड़ दी। इसमें चार तार होने का मतलब ये है। अब ये दूसरी तार हमने इसके साथ जोड़ दी। जो इसकी तीसरी तार है वो ऑडियो के लिए यूज की जाती है। अभी क्या है, अगर आप ऑडियो नहीं यूज कर रहे हैं तो उस तार को काट के रख सकते हैं और हम जो है अर्थिंग के लिए इस तार को यूज कर लेते हैं। मैंने ये इस तार के साथ एक जोड़ दिया है। आप देख रहे हैं आराम से, बड़े स्लो स्लो हम दिखा रहे हैं आपको वीडियो। इस तरीके से ये हमारा डीसी लग गया है। अब बीएनसी लगा रहे हैं। बीएनसी में उसमें एक में हमने जाली जोड़ देंगे और एक में जो तार है, जो मेन तार होती है उसकी, वो हमने जोड़ दी। अब ये जब जुड़ जाएंगी तो उसको टेपिंग करेंगे। टेपिंग अभी हम आपको यहाँ पे बहुत हल्के हल्के दिखाएंगे, लेकिन टेपिंग प्रॉपर करनी चाहिए। जितना अच्छा टेपिंग करेंगे उतना लंबा आपका बीएनसी डीसी चलेगा। टेपिंग का बहुत इसमें इम्पोर्टेंस होता है। अभी देख रहे हैं। हाँ, जाली। हाँ, वीडियो जो है जाली से दूर होनी चाहिए। ये देखिए। हाँ, अब आप देख रहे हैं हमने इसको जोड़ रहे हैं अभी। हाँ, आगे बोलना। चलो कोई नहीं, अब हमने पूरी अपनी बीएनसी डीसी जोड़ दिए हैं। देखिए, देख रहे हैं आप। ये जोड़ने के बाद हमने एक कैमरा लिया, अब ये लगाएंगे कहाँ पर वो हम आपको बता देते हैं। बीएनसी को इसके साथ जोड़ दिया और डीसी को हमने इसके साथ जोड़ दिया। अच्छा, आशा करता हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो। अगर पसंद आई है तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। आगे ऐसी वीडियो लेके आपके सामने दोबारा आ जाऊँगा।